जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो इस वक्त हम मौजूद हैं चूंग के एरिया में और यहाँ पे आप लोग मेरी बैक साइड पे देख सकते हैं, ये मेन चर्च है इस एरिया का। जितने भी हमारे क्रिश्चियन बिरादरी है उनका जनाब ये मेन चर्च है, चर्च ऑफ पाकिस्तान। और यहाँ पे आज हम मौजूद हैं। जो सैलाब है उसने जनाब पूरे लोगों को इफेक्ट किया है। हमने देखा कि जनाब यहाँ पे थीम पार्क है, पार्क व्यू सोसाइटी है, इसी तरीके से ये चूंग का एरिया, तो सारे एरियाज के अंदर जनाब यहाँ पे सैलाब आया और सैलाब की वजह से जो मुतासरीन है उनके लिए कैंप लगाए गए हैं। तो यहाँ पे जितनी भी हमारी इस एरिया की जो क्रिश्चियन बरादरी है उनको जनाब यहाँ पे इस चर्च में रहने के लिए जगह दी गई है। और यहाँ पे वो जनाब अभी वक्ती तौर पर यहाँ पे मौजूद हैं। और यहाँ पे जो फैमिलियाँ मौजूद हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे कि जनाब उनको क्या क्या गवर्नमेंट की जानिब से सहूलियात दी गई हैं और जो जो उनके मसाइल हैं हम आप लोगों को जनाब क्रिश्चियन बरादरी के शेयर करते हैं। आप लोग जनाब हमारे साथ हैं। तो आगे हम जनाब इस वक्त चर्च के अंदर जाते हैं और आप लोगों को जनाब बाकायदा वहाँ पे जो फैमिलियाँ मौजूद हैं जनाब उनसे भी बात करेंगे और आप लोगों को जनाब दिखाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे क्या क्या जो सहूलियात हैं हमारी जो क्रिश्चियन बरादरी है उनको जनाब क्या क्या सहूलियात दी जा रही हैं। इस वक्त जो है हम चर्च के अंदर पहुँच चुके हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बाकायदा जो है खाना आ चुका है, दोपहर का खाना इन लोगों के लिए। हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ये खाना जनाब किस पार्टी की तरफ से आया है, किस तंजीम की तरफ से आया है। इस वक्त जो है यहाँ पे रोटियां मौजूद हैं, इसी तरीके से सालन मौजूद है, काफ़ी वाफिर मिकदार में यहाँ पे जनाब इस वक्त ये सारा खाना जो आ चुका है। तो हमारे साथ जनाब ये काफ़ी ज़्यादा लोग मौजूद हैं। थोड़ा सा सर से जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर क्या हाल चाल है? हाँ जी ठीक ठाक जी। सर मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहूँगा कि यहाँ पे जो फैमिलियाँ रह रही हैं, ये जो खाना दिया जा रहा है ये कौन दे रहा है? आप लोगों को गवर्नमेंट दे रही है या क्या सीन है? जी ये गवर्नमेंट नहीं दे रही, ये प्राइवेट लोग ने ਜਿਹੜੇ अपना लोगों की मदद करना चाहते हैं या लोगों के अपने पैसे ਨੂੰ गरीबां तक पहुँचाना चाहते हैं। वो समझते हैं कि सवाब का काम है, अगर लोग मुसीबत च फसे ने तो उन्होंने मदद करना। ये प्राइवेट कोई गवर्नमेंट का नहीं, ये पैसा ये अपनी मदद आप ही लोग कर रहे हैं। ਜਿਹੜੇ लोग खाना भेज रहे हैं वो उन्होंने कोई गवर्नमेंट नहीं, उन्होंने कोई फैक्ट्री के मालक ने कोई ਜਿਹੜੇ भेज रहे हैं। ते 3 वक्त खाना दे रहे हैं, 3 वक्त खाना दे रहे हैं। जमीटों च उन्होंने घर है कोठी और बड़े अच्छे लोग ने, वो बकायदा नाल आंदे ने, हुण तो खाना दे के चले गए। ठीक है, वो खुद नाल आंदे ने, पहले खाने को आप चेक करते हैं, खा के इत्थे फिर वो देंदे ने, फिर वो अपना कहते हैं जी इस खाने को। और यहाँ पे हम देख रहे हैं छोटे छोटे बच्चे भी मौजूद हैं, आगे फैमिलियां भी मौजूद हैं, थोड़ा सा उनसे भी बात करते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप बताना चाहिए कितने लोग रह रहे हैं यहाँ पे? इत्थे जी कम से कम कोई 40-50 लोग ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹ अंदर रह रहे हैं। बाकी लोग कई फिर जो पानी आया तो उनकी वजह तो अपने इत्थों चले गए ने, रिश्तेदारों से चले गए ने। कई इत्थे फैमिलियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ एक दूसरे के घरां च विच शिफ्ट होए ने, घरां च शिफ्ट होए ने क्योंकि थल्ले तो पानी सैलाब है, उनकी वजह तो बत्ती थल्ले दी सारी आउट बंद हुई है। उनकी वजह तो लोग अजे परेशान ने। बत्ती वाले के भी हुण पानी तो लै गया, पानी वापसी चला गया, लेकिन घर दे विच गंद बहुत है, अगर सप बहुत आए ने उनकी वजह तो परेशानी। हुण बत्ती चालू होवे ते फिर ये लोग जाके अपने अपने घरां च सफाई करनगे ते फिर वापसी जाणगे। हाँ जी बहुत परेशानी है। और पानी 88 तो बाद अपना पहली दफा ये पानी आया, 88 का आया सी, इस जगह ते पहुंचा सी और 40 साल बाद जिहड़ा अपना ये पानी जिहड़ा आया ये अपना इत्थों तक पहुंचा। नाज़रीन इस वक्त जो है हमारे साथ काफी ज्यादा ये लोग मौजूद हैं। सर मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहूंगा कि गवर्नमेंट की जानिब से भी कोई सहूलत दी गई है खासकर क्रिश्चियन बिरादरी को? नहीं सर कोई नहीं मिली। ये हमें दफ्तर वगैरह के हमारे लड़के उधर लगे हुए हैं, उनको उन्होंने बताया है कि हमारे तो लोगों में सैलाब की वजह से तंगी है खाने के लिए, पानी के लिए। वो हमें खाना डेली दे रहे 3 टाइम। इधर आते हैं, हुकूमत का कोई नहीं आता। फैक्ट्री वाले दे रहे हैं सर जी, फैक्ट्री वाले खाना दे रहे हैं और माड़े बंदे इतने कोई भी नहीं पहुंचता। बस लेके ले जाते पूछ के चले दोबारा। एक आन के दोबारा पूछते नहीं कोई भी। सर गवर्नमेंट नु की मुतालबा तुसी करते हो कि गवर्नमेंट किस तरह थोड़ी हेल्प करे? मदद माड़े बंदे दी करे, माड़े बंदे वे ते धक्के खांदे फिरदे ने, अंदरां दे विच गंद वड्या, गोडे गोडे सप चढ़े ने उत्ते कंधां दे, और ठूए चढ़े ने जेड़े गधोए थल्ले फिरदे पए ने। सर घर वगैरह भी थोड़े मुतासिर होए? सर घर वगैरह हुए, लेकिन ये है कि लोगों की जानी नुकसान नहीं है, माली नुकसान जरूर है। कोई बिस्तरे खराब, मंजियां खराब, सप वगैरह आ गए, लोगों का काफी खराब है काम। इस्तेमाल करने वाली चीज़ा बर्तन हो गए। पानी अभी तक उधर मौजूद है? पानी काफी घर जो निकल गया, लेकिन पानी थोड़ा पीछे आ गया। लेकिन घर काफी सप वगैरह है ने, सफाई कुछ लोगों को कट्टे भी नहीं थले, एक बाजी कट्टे, एक बच्चे ने कट्टिया। वो दादे अंदर नहीं जा रहे कि सफाई करेंगे फिर साढ़े भी घर गया सफाई करके फिर बच्चे ने आवांगे। कुछ इतने कोई रिश्तेदार यानी कि पानी अगर वहाँ से निकल जाए तो कुछ उम्मीद है कि आप लोग वहाँ पे वापस जा सकते हो? उम्मीद है, लेकिन आने वाले वक्त में डरने भी हैं
ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ ਅੱਜ ਆ ਰਿਹਾ 24 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ 4 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਫੇਰ ਆਂਦੇ ਬਾਰ-ਬਾਰ करीब है, दरिया करीब है। ਹਾਂ ਇੱਥੇ 20 ਕੀ ਇੱਥੇ ਜੇ 4 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਣਾ ਵੀ ਫੇਰ ਸਲਾਬ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ यार परेशानी बड़ी मुसीबत बनी खड़ी साथ। नाजरीन, तो ये थे हमारे साथ कुछ भाई थे जिन्होंने सारी मुश्किलात बताई कि यहाँ पे जनाब दरिया करीब है और मुस्तकबिल में भी इनको डर है कि किसी वक्त जो है दोबारा से सैलाब यहाँ पे आ सकता है। आगे थोड़ा सा आप लोगों को ये हम बताते चलें तो ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे इनकी ये जो वो चर्च को लीड कर रहे हैं कि माशाल्लाह यहाँ पे लोगों को जगह दी है। हम देखते हैं कि हमारे यहाँ जो मुसलमान लोग हैं वो अपनी मस्जिदों में लोगों को इजाज़त नहीं देते, लोग जो है रोडों के ऊपर मौजूद हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा एक अच्छा साइन है कि इनकी जनाब ये एक मजहबी जगह है और यहाँ पे इन लोगों ने जनाब अपने लोगों को अलाउ किया कि वो जनाब सैलाब जब तक है, जब तक इनकी मुश्किलात है, वो जनाब यहाँ पे ये लोग रह सकते हैं। आगे यहाँ पे हम देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा बच्चे भी मौजूद हैं, आगे फैमिलियाँ भी मौजूद हैं। थोड़ा सा जनाब उनसे भी राय लेते हैं हम और उन आप लोगों को बताते हैं कि वो जनाब कितने सेटिस्फाइड हैं कि जो उनको खाना वगैरह यहाँ पे दिया जा रहा है। आप लोगों को जनाब इस वक्त दे सकते हैं, यहाँ पे काफी ज्यादा जनाब फैमिलियाँ मौजूद हैं। क्या मसला क्या आ रहा है? यहाँ पे आप लोग चर्च में रह रहे हो, सैलाब की वजह से क्या क्या नुकसान हुआ है? ਸਮਾਨ ਸਾਡਾ ਡੁੱਬਾ ਪਿਆ ਸਾਰਾ, ਗੋੜੇ ਗੋੜੇ ਪਾਣੀ ਅੰਦਰਾਂ ਚ ਆਇਆ, ਸੱਪ ਠੂਏ ਵਿੱਚ ਭੱਜੇ ਫਿਰਨ ਦੇ, ਬੱਤੀ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਗਈ। ਹਰ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ ਯਤੀਮਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪਾਣੀ ਆ, ਨਾ ਬੱਤੀ ਆ, ਨਾ ਘਰ ਸਮਾਨ ਡੁੱਬਾ ਪਿਆ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਤਰਲੇ ਡੇ ਲੈਣ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਪਈ ਇੱਥੇ। और बाकी आप लोगों का नुकसान क्या क्या हुआ है जो पहले घरों में रह रहे थे? ਮੰਜੀਆਂ ਭਿੱਜੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਸੋਫੇ ਭਿੱਜੇ ਪਏ ਆ, ਮੱਟੀਆਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਵਾ, ਕੂਲਰ ਟੁੱਟ ਗਏ ਆ, ਪੱਖੇ ਟੁੱਟ ਗਏ ਆ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਸਾਡਾ। गवर्नमेंट ने कोई तामुन नहीं किया आप लोगों से? ਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਤਾਮਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਗੋੜੇ ਗੋੜੇ ਭੱਜਾ ਫਿਰਨ ਡਿਆ, ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਆਇਆ, ਨਾ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾਣ ਜੋਗੇ। ਇੱਥੇ ਯਤੀਮਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠੇ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਤਾਮਲ ਕੀਤਾ ਚਰਚ ਵਾਲਿਆਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀ ਬਹਿਣ ਵਾਸਤੇ ਬਸ। और बाकी पहले आप लोग क्या कारोबार क्या करते हो? ਪਹਿਲੇ ਲੋਕ ਅਸੀਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਇਹ ਕਰਨੇ ਆ ਵੀ ਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਸਫਾਈਆਂ ਕਰ ਤੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਹਾੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੇ ਪਏ ਆ, ਬਸ ਖਾ ਰਹੇ ਬਸ ਦਿਹਾੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ, ਹੋਰ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। क्या मुतालबा क्या करते हैं मरियम नवाज साहबा से, नवाज शरीफ के जो जिनकी हुकूमत है? ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਰਦਾ। फिर भी आप लोग क्या चाहते हो कि क्या आप लोग क्या उनको क्या करना चाहिए? ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰੋ ਕੁਝ, ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਡੁੱਬੇ ਪਏ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਲਾ ਦਿਓ ਫਿਰ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਦਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਘਰ ਬਣਾਈਏ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਰੀਏ ਜਾ ਕੇ। ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ ਬਾਹਰ ਰਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਆਹ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਹਿਣਾ ਨਿਕਲੋ ਇੱਥੋਂ, ਹਾਂਜੀ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਨਿਕਲੋ ਇੱਥੋਂ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਫਿਰ? ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਘਰ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਘਰ ਲਏ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਡੁੱਬੇ ਪਏ, ਹਾਰ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ ਫਿਰਨ ਲੱਗੇ ਫਿਰਨੇ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਈਏ ਇੱਥੇ? ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚੀਜ਼, ਨਾ ਕੋਈ ਭਾਂਡਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਣਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਧੱਕੇ ਖਾਣ ਡਏ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਬੰਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿੰਨਾ ਪਾਣੀ कोठे जिना आ गया। और इधर जो आप लोगों को खाना वगैरह मिल रहा है, कुछ खाना मिल रहा है आप लोगों को? हाँ खाना मिलता, पर ये अभी जेडे अपना फैक्ट्री वाले बेचारे वो मदद करते सानू, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੇ ਜਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾ ਲੈਨੇ ਬਸ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ। ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਿਸਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਚੱਟ ਆ ਲੀੜੇ ਵਿਛਾਏ ਆ ਪੁੰਜੇ ਬਿਸਤਰੇ ਕਰੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਸੌਂ ਜੀਦਾ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਸ ਪਏ ਲੰਮੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਆਸ ਤੇ। ਨਾ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ, ਸਰਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਈ। नाजरीन, तो ये थे हमारे साथ एक माँ जी थी जिन्होंने जनाब सारा ये दुखड़ा अपना बयान किया कि गवर्नमेंट की जानिब से यहाँ पे इनके लिए कुछ भी नहीं किया गया। यहाँ के जो मकामी लोग हैं, कोई फैक्ट्री वाले भाई हैं, वो इनको जनाब यहाँ पे 2 टाइम का खाना दे रहे हैं और बाकी बच्चों के साथ जनाब फैमिलियाँ यहाँ पे मौजूद हैं। बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है इनको, इस क्रिश्चियन बरादरी को यहाँ पे चर्च के अंदर वक्ती तौर पर ये तो ये मौजूद है, लेकिन जगह दी उन्होंने, ये थोड़ी जगह सानू दी है मुकम्मल ही तुसी इत्थे रहना। तो वो उन्होंने 8-8 फैमिलियां कौन चर्च वाले रखण ते सानू? हाँ जी, सानू कोई रखदा भी इत्थे? तो उनकी मेहरबानी है, जगह आंदे इत्थे छोर में बीबी इत्थे जाओ अपने घरां नू। वक्ती चलो उनकी मेहरबानी है, वक्ती मेहरबानी है चर्च वालों की कि उन्होंने इनको अलाउ किया है कि यहाँ पे ये जनाब वक्ती स्टे कर रहे हैं। लेकिन 10 दिन रहेंगे, 1 हफ्ता रहेंगे, तो उसके बाद फिर इन्होंने जनाब घर जाना, तो आगे घर इनके है ही नहीं। तो हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि जनाब इनके लिए कुछ ना कुछ पानी पै गए आ, मोटरां भी सड़ियां पईयां वा, ਬੱਤੀਆਂ ਉਂਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਥੱਲੇ ਹੈਗੀਆਂ, ਗੋੜੇ ਗੋੜੇ ਸੱਪ ਐਡੇ ਐਡੇ ਲੰਮੇ ਥੱਲੇ ਆਏ ਆ,
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾਰਾ ਉੱਤੇ ਚੜਿਆ ਪਿਆ, ਬੂਹੇ ਟੁੱਟੇ ਪਏ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਟੁੱਟੀ ਪਈ ਸਾਡੀ। ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਈਏ ਗਰੀਬ ਲੋਕ? ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪੁੱਛਦਾ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਅਸੀਂ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ, ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਦੇਂਦੇ ਦੇ ਕੇ ਲੋਕੀ ਲੱਗੇ ਜਾਂਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚਰਚ ਜਾਣ ਪੁੱਛਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੈਗੇ ਡੁੱਬੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਤਰਫੀ ਰੋਟੀ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਖਾ ਲਈ ਨੇ ਬਹਿ ਕੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ। ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ ਇੱਥੇ? ਫਿਰ ਜੁੱਡੀਆਂ ਸੁੱਟੀ ਦੀਆਂ ਪੁੰਜੇ ਪੈ ਜੀ ਦੇ ਲੰਮੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਮੰਜੀ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਖੁਦਾ ਵਾਲੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਭਾਂਡਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ हैगा, लगे फिरने। नाजरीन, आप लोगों ने सुना यहाँ पे बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है इनको, और वक्ती तौर तो चलो ये यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन हमारी गवर्नमेंट को चाहिए, मरियम नवाज साहबा को चाहिए कि कम अज़ कम ये जो बरादरी है, क्रिश्चियन जो बरादरी है, माइनॉरिटी में है, तो हमें चाहिए कि इनके लिए ज़रूर जो है बंदोबस्त करना चाहिए, घरों का बंदोबस्त इनके लिए किया जाए। जो इनका नुकसान हुआ है हमारी गवर्नमेंट को जनाब इस बरादरी का जो नुकसान है वो ज़रूर पूरा करना चाहिए। अब चर्च वाले भी अगले आंदे भी भाई बीबी उन्होंने कल भी कह दिता भी अपना मिला करो। हुण बारिश भी पैन डई उतों, बारिश इन्नी पैंदी पई, हुण कित्थे समान बदल रोए पैंदा पिया। हुण असीं किधर जाइए? जवानां धीआं उन्हां कित्थे वाड़िए, जाके लोकां दे घरां च वाड़ दईए, कित्थे जाइए असीं? साडियां सड़कां वेखो की हशर होए पए, इन्हां ने बंदे उत्थे उत्थे पानी खड़ा, अंदरां च असीं नहीं वड़न जोगे हैगे। मोटरां साडियां सड़ गईयां वा, हर साडी मेहरबानी है भी जे तू भी कुछ कर देंगी भैन, असीं तेनू ये ही आ सकने धीए। नाज़रीन, आप लोगों ने बात सुन ली है, माँ हमारे साथ माएँ थी दो, बड़ी जनाब टेंशन में है, क्योंकि यहाँ पे फैमिली के साथ जो है यहाँ पे ये लोग रह रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो इनके लिए जनाब हमारी गवर्नमेंट को जरूर करना चाहिए। भाई, आप कुछ लास्ट पे कोई पैगाम देना चाहो गवर्नमेंट को? ये अपने घरों की वजह से सारे परेशान हैं, मोटरों सड़ गई हैं, सारी मोटरें सड़ गई हैं, पानी पै गया बोरों में, और ये बहुत मुश्किल का सामना कर रहे हैं। और मरियम नवाज साहिबा को चाहिए कि इनकी मदद करे। आप भी इनके साथ रह रहे हो? फैमिली आपकी भी इधर रह रही है? हाँ जी, यहाँ ही रह रही है। ठीक है, ठीक। नाजरीन, ये थे हमारे साथ एक क्रिश्चियन, बहुत माड़ी है बेचारी, ओदा ते घर असलों ही बंदा भी ओदा नशई हैगा, कारोबार भी नहीं करदा हैगा, ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਏਡੀ ਗਰੀਬਣੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ 5 ਬੱਚੀਆਂ ਤੇ ਵਿਚਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਤੇ ਆਪ ਉਹਦੇ ਘਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਲਾ ਬਣਿਆ ਪਿਆ, ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਘਰ ਉਹਦਾ ਵਿਚਾਰੀ ਦਾ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਰਾ ਡਿੱਗਾ ਪਿਆ। ਐਡਾ ਉਹਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਰੋਟੀ ਮੰਗ ਕੇ ਵਿਚਾਰੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਵਾਉਂਦੀ ਪਈ ਆ। पानी भी ज्यादा आ गया, छाटी वाले पानी नाल भी पॉइंट आ गया। नाजरीन, तो ये थे हमारे साथ एक फैमिली थी जो कि क्रिश्चियन ये बरादरी है, और यहाँ पे ये लोग मौजूद हैं, और इनको बाकायदा जो है चर्च के अंदर जगह दी गई है। आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं कि ये जनाब इनका मैरी क्रिसमस भी लिखा हुआ है। चर्च के अंदर इस वक्त हम मौजूद थे, और हमने जनाब हम आप लोगों को दिखाने की कोशिश की कि किस तरीके से ये लोग जो है जनाब यहाँ पे परेशान है। सारा पाकिस्तान जो है इस सैलाब से इफेक्टेड हुआ है, और ख़ासकर ये जो बरादरी है इनकी तरफ लोगों का रुझान नहीं है। मतलब लोग जो है अगर कोई हेल्प भी करता है तो वो अपने लोगों की हेल्प करके मुसलमानों की हेल्प करते हैं, क्योंकि वो कैंप्स के अंदर मौजूद है, और इनकी तरफ जो है लोगों का ध्यान नहीं जाता। तो मैं समझता हूँ कि जो लोग हेल्प कर रहे हैं, जो चाहे वो मुसलमान है या जो जिस भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, वो चर्चों के अंदर ज़रूर जाएँ, क्योंकि वहाँ पे जो क्रिश्चियन बरादरी है उनको जनाब स्टे करने के लिए जगह दी गई है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो ये वीडियो है ये मरियम नवाज साहबा तक पहुँच सके, और इन लोगों के लिए कम अज़ कम जो है हमारी गवर्नमेंट को ज़रूर कुछ ना कुछ करना चाहिए, और बाकी जितने लोग अफेक्ट हुए हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। आपने होस्ट गुलाम कादिर को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह निगहबान।